राजधानी नकली कप सिरप जबत बरगढ़ विपुल परिमाण नकली कप सिरप जबत होती केनाल रोड महालक्ष्मी मेडिसिन स्टोर नकली कप सिरप जबत कर ड्रग्स विभाग चढ़ाऊ बेले सब जबत होती मेडिसिन स्टोर मालिक फेरार जाता बेले दुई सेल्समैन गिरफ होती वर्तमान समय सब गुरुत्वपूर्ण खबर राजधानी बरगढ़ अंचल कप सिरप जबत होती नीरद पट्टनायक अधिक सूचना सहित फोन जोड़ी प्रतिनिधि नीरद कौन रही पूरा घटना देखो आज जो बरगढ़ थाना पुलिस जो रही ड्रग्स इन्स्पेक्टर जो रही जरिया जो रही महालक्ष्मी केनाल रोड रे महालक्ष्मी मेडिसिन स्टोर रही चढ़ाऊ करते विपुल परिमाण जो कप सिरप जो मैंने पिला माने को दि जाए से व्यापक जो निशा रोचे निशाड़ी मैंने ये कप सिरप नकली कप सिरप को किणिकी नौकरी एवं अधिक दाम रे एगुड़िक बिक्री कर जहाँ हमको सूचना मिली जो मैंने थिले दुई जन से सेल्समैन थिले दुर्गा दत्त जय सिंह एवं ज्ञानरंजन पट्टनायक ये दुई जन जो रही सेल्समैन से दी जन को गिरफ्त कर कोर्ट चालान कर किंतु से घटनास्थल जी मालिक रही महालक्ष्मी जो रही मेडिसिन शॉप से मालिक फेरार होती मालिक को धरिया बरगढ़ थाना पुलिस घर उपर चढ़ाऊ करथिला किंतु से फेरार थिबा जहाँ पुलिस सूत्र जना पड़ी सूर्य अंचल विपुल परिमाण नकली मेडिसिन जबत होची पुलिस के रिएक्शन कौन रही वर्तमान The person you are जोगाजोग विच्छिन्न हो जाइए दुई सेल्समैन गिरफ होती वर्तमान समय सब गुरुत्वपूर्ण खबर नकली कप सिरप जबत होती ड्रग्स विभाग चढ़ाऊ बेले यह सब जबत होती मेडिसिन स्टोर मालिक फेरार होती ये घटना वर्तमान सामना बदले दुई जन गिरफ होती से दुई जन किए से नहीं तर्जमा चली राजधानी नकली कप सिरप जबत होती बरगढ़ विपुल परिमाण नकली कप सिरप जबत कर केनाल रोड महालक्ष्मी मेडिसिन स्टोर रू नकली कप सिरप जबत होती ड्रग्स विभाग चढ़ाऊ होता यह सब जबत होती मेडिसिन स्टोर मालिक फेरार जाता बेले दुई सेल्समैन को गिरफ करा दुई जन सेल्समैन धरा पड़ जाइए मालिक जी फेरार होती ये समय वर्तमान समय गुरुत्वपूर्ण खबर बरगढ़ अंचल में घटना घटी बरगढ़ अंचल में विपुल परिमाण नकली कप सिरप जबत होती जो आम प्रतिनिधि सूचना दौते ये कप सिरप जो मैंने यूजर अच्छा से मुख्यतः निशाड़ी बर्तमान निशाड़ी से जो मैंने यूज कर नकली कप सिरप और हुए तो यही कप सिरप साधारण जनता नहीं थी पारती ये एक चिंतार विषय आसूची किंतु जेहेतु नकली कप सिरप रही यार निशार मात्रा अधिक था ये सब कप सिरप गुड़ाक जो निशाड़ी मैंने व्यवहार करते किंतु यहाँ जदि रोगी को दि जाए तेज निश्चित भाव क्षति हम क्षति होवार संभावना अधिक अच्छी तेणु यह सब आकलन कर हुए तो ये मेडिसिन स्टोर ना किसी अभियोग थी पारे फल ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट चढ़ाऊ कला चढ़ाऊ कला मेडिसिन स्टोर रू नकली कप सिरप जबत होती केनाल रोड स्थित महालक्ष्मी मेडिसिन स्टोर रू नकली कप सिरप जबत होती ड्रग्स विभाग चढ़ाऊ होती मेडिसिन स्टोर मालिक फेरार होती दुई जन सेल्समैन गिरफ होती।